इस वीडियो के माध्यम से हम लोग आज कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन एंड आर्किटेक्चर में इवोल्यूशन ऑफ कंप्यूटर के बारे में चर्चा करेंगे। कंप्यूटर का आविष्कार कब हुआ, कैसे हुआ, किस पीढ़ी दर पीढ़ी, जनरेशन बाय जनरेशन कंप्यूटर का विकास हुआ, उसमें बदलाव हुए। और तो इसका हम लोग आज शुरुआत करते हैं। इंट्रोडक्शन ऑफ कंप्यूटर। इंट्रोडक्शन ऑफ कंप्यूटर से हम लोग परिचित हैं। कंप्यूटर इज ए कंप्यूटिंग डिवाइस सिंपल वे में हम लोग डिफाइन कर सकते हैं। कंप्यूटर इज एन इलेक्ट्रॉनिक apparatus which makes calculation and control the operation for numerical and logical operation। कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, apparatus है, जो कि कैलकुलेशन के लिए कार्य किए जाते हैं, ओनली फॉर कैलकुलेशन। एंड सेकेंड टास्क इज कंट्रोल द ऑपरेशन फॉर न्यूमेरिकल एंड लॉजिकल एक्सप्रेशन। जो भी हम लोग जिस भी प्रकार के कार्य करें, चाहे वो टेक्स्ट एडिटिंग हो, वीडियो मिक्सिंग हो, इमेज प्रोसेसिंग हो, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हो, ये सब बेस्ड ऑन कैलकुलेशन। कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट है, डिवाइस है, जिसमें कि ओनली बूलियन, अलजेब्रा, डिजिटल सिग्नल्स का फॉलोइंग होता है। डिजिटल सिग्नल्स मीन्स 0 and 1, only 0 and 1 signals acceptable. In text format, when we input, then it is translated into 0 and 1 binary signals. Therefore, we can say that it is only for calculation. कंप्यूटर का उपयोग कहाँ कहाँ कर सकते हैं हम लोग? एप्लीकेशंस ऑफ कंप्यूटर, एप्लीकेशंस एरिया ऑफ कंप्यूटर सिस्टम इन एनी डिपार्टमेंट, एजुकेशन, हेल्थ, मेडिकल डायग्नोसिस, डिफेंसेज, रेलवे रिजर्वेशन सिस्टम, एयरक्राफ्टिंग, सैटेलाइट लॉन्चिंग, वेदर फोरकास्टिंग, एस्ट्रोलॉजी, डिजाइनिंग, इंटरनेट कम्युनिकेशन, डिफेंस, ओवरऑल एग्रीकल्चर। जिस क्षेत्र में जाएं, जिस डिपार्टमेंट को ले लें, हर क्षेत्र में कंप्यूटर आपके लिए असिस्टेंट है, सहायक है, उपयोगी है। नेक्स्ट हम लोगों के लिए चर्चा का विषय है कि कंप्यूटर कैसे कार्य करता है। इस कंप्यूटर में हम लोग जो भी डाटा इनपुट करते हैं, कोई भी टास्क ऑपरेट कर लेते हैं, बहुत ही फास्ट एंड एक्यूरेसी के साथ ही कैसे संभव होता है। तो ये जान लें हम लोग कि कंप्यूटर को किसी भी टास्क को कंप्लीट करने के लिए सॉफ्टवेयर की आवश्यकता होती है। कंप्यूटर के दो पार्ट्स हैं, हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर इज द इंस्ट्रक्शंस ऑफ प्रोग्राम। कंप्यूटर कंप्लीट ए टास्क थ्रू द एक्जीक्यूशन ऑफ प्रोग्राम, ओनली प्रोग्राम। प्रोग्राम क्या होता है? ए प्रोग्राम इज द सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस। निर्देशों के समूह से हम लोग प्रोग्राम तैयार करते हैं, स्टेप बाय स्टेप, फॉर पर्टिकुलर टास्क। किसी पर्टिकुलर टास्क को कंप्लीट करने के लिए हम लोग प्रोग्राम राइट करते हैं। प्रोग्राम राइट कहाँ करेंगे? इसके लिए एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, एक ट्रैक होते हैं, एक मीडियम है प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, जिसमें कि हम लोग प्रोग्राम राइट करते हैं। आफ्टर राइटिंग द प्रोग्राम, when it execute produce related output। जब हम प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करवाते हैं, उससे संबंधित जैसा कोड इंस्ट्रक्शंस हमने राइट किया, उससे संबंधित आउटपुट डिस्प्ले होते हैं। कंप्यूटर के लिए जो इंस्ट्रक्शंस हैं, जो इसके आर्किटेक्चर में फॉलो होते हैं, वो है 0 and 1, ओनली बाइनरी सिग्नल। 0 and 1 मीन्स 0 फॉर absence ऑफ सिग्नल एंड 1 फॉर प्रेजेंस ऑफ सिग्नल। और इसी ऑन ऑफ सिग्नल के अब्सेंस और प्रेजेंस पर सारे कार्य संपादित होते हैं। जब हम लोग कोई भी कमांड से इनपुट करते हैं कीबोर्ड के माध्यम से, तो वो यूजर कोड कहलाता है। और वो यूजर कोड ABCD 1 2 3 4 ख ख ग घ
ये कंप्यूटर के द्वारा एक्सेप्टेबल नहीं है। कंप्यूटर का जो प्रोसेसर है वो एक्सेप्ट नहीं करता, वो कंप्यूटर का प्रोसेसर एक्सेप्ट करता है ओनली बाइनरी सिग्नल। तो यूजर के कोड को मशीन कोड में ट्रांसलेट करने के लिए बीच में ट्रांसलेटर डिवाइसेज है जिस रिस्पॉन्सिबल है यूजर के कोड को मशीन कोड में ट्रांसलेट करना। आफ्टर ट्रांसलेटिंग इन मशीन कोड, प्रोसेसर अप्लाई द प्रोसेस, और इस प्रकार से हमारी डाटा, हमारे द्वारा इनपुट किए गए डाटा इंस्ट्रक्शन प्रोसेसर तक पहुंचता है, अचीव होता है। इसमें एक ट्रांसलेटर मेजर रोल प्ले कर रहा है। तो अभी तक हम लोगों ने इस वीडियो में देखा कि कंप्यूटर क्या है, एप्लीकेशंस क्या होंगे, कैसे कार्य करते हैं, कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट, डिटेल्स चर्चा फिर फर्दर आगे हम लोग करेंगे। अब एक क्वेश्चन प्रश्न उठता है कि कंप्यूटर की ज़रूरत ही क्यों हुई हम लोगों को। जब फ्यूचर में मेरे पास टाइपराइटर एक डिवाइसेज थे जिनसे हम लोग टेक्स्ट एडिटिंग, टेक्स्ट टाइप कर लेते, लेटर टाइपिंग, पैराग्राफ टाइपिंग, इन सबों के लिए टाइपराइटर का उपयोग करते थे। जब टाइपराइटर थे तो फिर कंप्यूटर की ज़रूरत क्यों हुई। आज हम लोग लेटर टाइप कंप्यूटर से करते हैं। बेसिक डिफरेंस, देयर आर बेसिक डिफरेंसेस बिटवीन टाइपराइटर एंड कंप्यूटर सिस्टम। टाइपराइटर में एडिटिंग फैसिलिटी नहीं थे, मल्टीपल कॉपी प्रोड्यूस नहीं होते थे। टेक्स्ट टाइप करते समय अगर बीच में कहीं कैलकुलेशंस करने हो तो उसके लिए फीचर अवेलेबल नहीं थे टाइपराइटर में। कंप्यूटर में इन सब फीचर को ऐड किया गया। मेमोरी है जो कि फ्यूचर यूज में हम लोग कार्य कर सकते हैं, उस डाटा को एक्सेस कर सकते हैं जो टाइपराइटर में अवेलेबल नहीं थे। कैलकुलेटर देखेंगे, कैलकुलेटर ओनली फॉर मैथमेटिकल ऑपरेशंस, नॉट फॉर टेक्सुअल, इमेज, इंटरनेट कम्युनिकेशंस एक्सेट्रा। कैलकुलेटर में मेमोरी स्टोरेज की भी फैसिलिटी नहीं थी कि फ्यूचर यूज कर सके उस न्यूमेरिकल डाटा को लेकर। तो इन सब को दूर किया गया, इन सब प्रॉब्लम को दूर करके हम लोग कंप्यूटर डिवाइसेज लाए। कंप्यूटर कैन डू कैलकुलेशन ऑफ न्यूमेरिकल डाटा, इट ऑल्सो सपोर्ट वर्ड प्रोसेसिंग, इमेज प्रोसेसिंग, ऑडियो एंड वीडियो प्रोसेसिंग, इंटरनेट कम्युनिकेशन। It is also provide the memory system for store data for future usage. इन सबों के बावजूद भी कंप्यूटर के कुछ लिमिटेशन हैं, जो थिंक नहीं कर सके, डिसीजन नहीं ले सके, विदाउट इलेक्ट्रिसिटी नहीं चल सके। कंप्यूटर वायरस इज अ मेजर लिमिटेशन ऑफ कंप्यूटर सिस्टम। कंप्यूटर वायरस कैन बी अफेक्टेड your stored information, software. Knowledge of computer is very important to work with it. And next sections we can do it. Now we discuss इवोल्यूशन ऑफ कंप्यूटर, हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर। कंप्यूटर के जनरेशन, विकास, पीढ़ी दर पीढ़ी कैसे कंप्यूटर का विकास हुआ। दोस्तों, सबसे फर्स्ट बेरिस पास्कल ने अटेम्प्ट लिया था कैलकुलेटिंग डिवाइसेस बनाने का, और वो डिवाइसेस फुल्ली ऑटोमेटिक बना, और इस डिवाइस का नाम उन्होंने रखा पास्कलाइन। ये पास्कलाइन डिवाइस रिपीटेड एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन के लिए यूज किए गए। कई वर्षों तक इस पर पुनः आगे कुछ कार्य नहीं किया जा सके, और 19वीं सेंचुरी में चार्ल्स बाबेज के द्वारा 2 मैकेनिकल इंजन डिजाइन किए गए, डिफरेंस इंजन एंड एनालिटिकल इंजन। Difference engine for mathematical operations. It can be calculate finite differences. लार्ज फार्मूला बेसिस प्रॉब्लम को इसमें सॉल्व किया जा सकता था।
पॉलिनोमियल, ट्रिकोनोमेट्रिकल, एक्सपोनेंशियल फंक्शंस। और दूसरे तरह के इंजन थे एनालिटिकल इंजन, जो सिंपल जनरल पर्पस के लिए उपयोग लाए थे। ये दोनों ही फुल्ली ऑटोमेटिकली था, लेकिन मैकेनिकल डिवाइस थे ये दोनों। इसके कंपोनेंट्स उस समय उन्होंने जो चार्ल्स बाबेज के द्वारा यूज किया गया था वो है स्टोर, ए मैकेनिकल मेमोरी के रूप में यूज किए, जो कि डाटा को स्टोर करने के लिए उपयोग किया गया। नेक्स्ट कंपोनेंट द मिल्स का उपयोग किया उन्होंने, जो कि अर्थमेटिक ऑपरेशंस को परफॉर्म करते थे। कार्ड, दो तरह के कार्ड्स का उपयोग किया गया, ऑपरेशनल कार्ड एंड वेरिएबल कार्ड। ऑपरेशनल कार्ड रिस्पॉन्सिबल टू डिटरमाइन द अर्थमेटिक ऑपरेशंस which will be performed on data, and variable card responsible to select the memory locations। आउटपुट डिवाइस के रूप में उन्होंने कार्ड पंच डिवाइस का यूज किया, जो आजकल हम लोग प्रिंटर के रूप में उपयोग करते हैं। ये जनरेशन ऑफ कंप्यूटर में फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर जो आया था वो 1945 में, और उन कंप्यूटर का नाम रखा गया था ENIAC, इलेक्ट्रॉनिक न्यूमेरिकल इंटीग्रेटर एंड कैलकुलेटर, जो कि पेंसिल्वानिया यूनिवर्सिटी में डिजाइन किया गया। आज भले ही कंप्यूटर से हम लोग बहुत सारे लाभ ले रहे हैं, अनेक एडवांटेजेज हैं, वीडियो, ऑडियो, इंटरनेट कम्युनिकेशन, इमेज प्रोसेसिंग, कई तरह के टास्क कर ले रहे हैं, सॉल्व करते हैं। लेकिन जो ये फर्स्ट जनरेशन ऑफ सिस्टम आए थे वो सिविलाइजेशन के लिए अनडिजायरेबल था। न्यूक्लियर एनर्जी के डिफ्यूजन को कैलकुलेट करने के लिए उस टाइम बनाया गया था ये फर्स्ट जनरेशन ऑफ सिस्टम ENIAC। इसके एडवांटेजेस को हम लोग इस तरह से देखते हैं। जनरल पर्पस कंप्यूटिंग मशीन, ये 5000 एडिशन, सब्ट्रैक्शन या 500 मल्टीप्लिकेशंस ऑपरेशन पर मिनट करने में सक्षम था। इसमें 18000 वैक्यूम ट्यूब, गियर्स एंड चेन कंपोनेंट्स के रूप में उपयोग किए गए थे। कुल वजन 30 टन्स का हुआ, और ये एक रूम, बिग साइज ऑफ रूम, सिंपल वे वी कैन से हॉल के रूप में साइज का था ये कंप्यूटर सिस्टम। इसको ऑपरेट करने के लिए ग्रेट अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी रिक्वायरमेंट थी, लार्ज मात्रा में हीट का एग्जिस्टेंस था। सेकेंड जनरेशन ऑफ सिस्टम जो आया ये 1947 में ट्रांजिस्टर के आविष्कार के द्वारा। एक इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट ट्रांजिस्टर, जो कि 2 स्टेट डिवाइसेज हैं, इनका निर्माण किया गया। और जब वैक्यूम ट्यूब को रिप्लेस करके कंप्यूटर में ट्रांजिस्टर का उपयोग करने लगे, तो यहाँ से सेकेंड जनरेशन ऑफ सिस्टम स्टार्ट होता है। वैक्यूम ट्यूब इज फुल्ली रिप्लेस्ड बाय ट्रांजिस्टर इन सेकेंड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर सिस्टम। It is of greater speed, large memory capacity and a smaller size than previous. It performs increased and reduced the cost. इसके लिए कम मात्रा में इलेक्ट्रिसिटी का रिक्वायरमेंट था। ये हीट का एग्जिस्टेंस भी कम होने लगा इसमें। नाउ थर्ड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर सिस्टम, इसमें इंटीग्रेटेड सिस्टम सर्किट का यूज किया गया। इस टाइम में थर्ड जनरेशन में कई इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट, ट्रांजिस्टर, कैपेसिटर, रजिस्टर, डायोड इत्यादि का आविष्कार हो चुका था, और इन सब को एक सर्किट बोर्ड पर सोल्डेड कर दिया गया, और उस सर्किट बोर्ड का नाम रखा गया IC, इंटीग्रेटेड सर्किट। यहाँ पर 1000 ट्रांजिस्टर के बदले एक सर्किट का यूज करने लगे हम लोग, सर्किट बोर्ड का। तो इसका थर्ड जनरेशन में कंप्यूटर का साइज डिक्रीज हो करके
एक डेस्कटॉप पर एडजस्टेबल हो गया, डेस्कटॉप पर हम उसको एडजस्ट कर सकते हैं, पोर्टेबल साइज में आ गया। इसके कुछ एडवांटेजेस इस प्रकार है। साइज ऑफ कंप्यूटर विल बी पोर्टेबल, इंक्रीज द एफिशिएंसी, इट इज ऑफ लार्ज स्टोरेज कैपेसिटी देन फर्स्ट एंड सेकंड जनरेशन ऑफ सिस्टम। फोर्थ जनरेशन ऑफ कंप्यूटर स्टार्ट होता है VLSI, वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशंस टेक्नोलॉजी के साथ। वेरी लार्ज स्केल इंटीग्रेशंस 1972 में इस टेक्नोलॉजी का यूज किया गया। यहाँ पर कंप्यूटर के कंप्लीट CPU को एक IC चिप में फैब्रिकेटेड करके बनाया गया। डिफरेंट टाइप्स ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स को सिलिकॉन के चिप में, सेमीकंडक्टर मटेरियल्स सिलिकॉन के चिप में फैब्रिकेटेड कर दिया गया। और अभी एक जहाँ एक हम सर्किट बोर्ड का उपयोग करते थे, अब एक IC चिप का यूज होने लगा, तो साइज और भी छोटा हो गया। और इसी का देन है कि आज हम लोग लैपटॉप, नोटबुक इन सब का यूज कर रहे हैं स्मॉल साइजेज में। एंड लास्ट 5th जनरेशन इज गोइंग ऑन, जो प्रेजेंटली अभी चल रहा है। इसमें हाई वॉल्यूम, हाई मास स्टोरेज, हाई डेंसिटी के रूप में यूज करते हैं। ऑप्टिकल टेक्नोलॉजी को इसमें इंट्रोड्यूस किया गया। प्रकाशीय तकनीक के द्वारा हम लोग इसमें प्रोसेस करते हैं। लेजर व्यू ऑफ लाइट, लेजर प्रिंटर, ऑप्टिकल माउस, फाइबर ऑप्टिकल टेक्नोलॉजीज का यूज करके 5th जनरेशन में हम लोगों ने यूज किया है। तो इस वीडियो में हम लोग इवोल्यूशन ऑफ कंप्यूटर सिस्टम्स, जनरेशन ऑफ कंप्यूटर सिस्टम, कंप्यूटर के एप्लीकेशंस के कुछ बेसिक इंफॉर्मेशंस को रिकैप किया है। थैंक्स।